रास्ते में पानी ले लेता हूँ, है ना। पानी भी है यहाँ पे, लगाता हूँ। सर्फ है कि नहीं, काफ़ी है, थोड़ा सा डाल देते हैं। मार्क्स है, ऐसे मैं इधर रख देता हूँ। सबसे पहले ही मेरा ऐसा करना है, गंदा बुआरा लगा दे पानी में, झटका पानी में झटका। शर्ट को ऐसा दबाएंगे, ऐसा रगड़ेंगे, अगर आपके पास में कोई काम नहीं है तो ये काम कीजिए। ये रहा मेरा पेंट। पैसा वैसा है क्या? एक बार जरूर चेक कर लीजिएगा कि पैसा सब ठीक है गया। ऐसे लॉकडाउन चल रहा है, कमाई में मंदा है। ओके ओके, ये मेरा साठ है, इसमें अंदर डाल देता हूँ। ये साठ चला गया, इसे ऐसा धो दिया, डाल दिया। अभी और भी कपड़ा लेना है। थक गया थोड़ा। हो गया कपड़ा। अब इसे 15-20 मिनट के लिए इससे मैं ये मेरा मास्क को ऊपर से मैं भिगा के रख देता हूँ। ओके, चलेगा, कोई बात नहीं। अभी मैं इसे थोड़ी देर के लिए ऐसे ही साइड में रख देता हूँ ताकि ये थोड़ा देर साफ हो जाए, बाद में इसे वॉश कर लेंगे। अभी हो गया 10 मिनट्स कंप्लीट। नाउ टू स्टार्ट। अभी मुझे कुछ कपड़ा जो पहले मैंने भिगाया था कपड़ा लगाना है। कपड़ा धो जाते, इतना सारा कपड़ा धोया, देख सकते हैं। अभी इसे फिर से धोना है। चलो, अभी थोड़ा साफ हो गया। खाना खत्म हो गया, यहाँ पे थोड़ा पानी डाल देता हूँ। मैं इसलिए भर रहा हूँ यहाँ पे ताकि यहाँ पे कंफर्ट दे सकूँ। कंफर्ट आप देंगे, थोड़ा सा कंफर्ट देंगे।
मैंने कंफर्ट में सारा कपड़ा भिगा दिया, 10-15 मिनट के लिए रखी है। मैं कंफर्ट लगा के यहाँ पे भिगो दिया, 15 मिनट के लिए रखी है। तब तक मैं थोड़ा आराम कर लेता हूँ, थक गया थोड़ा।